ये ले। बहुत कंजूस आदमी है, चलो आज इसे दफना ही देती हूँ। बाप रे, ये कटहल तो हाथ में ही चुभ रहा है। अरे आज तो उसे प्रपोज करके ही रहूंगा। ये कटहल का बच्चा तो पूरा मूड खराब करके रख दिया। अरे मेरा जूता। छी, ये जूता बीच में कहां से आ गया? अरे आज तो उसे प्रपोज करके ही रहूंगा। अबे ऐसे कौन प्रपोज करता है? अरे आज तो पूरी बाल्टी मछली पकड़ूंगा। अबे तूने मेरी बाल्टी तोड़ दी, अब मैं मछली किसमें पकड़ूंगा?